है गाइस, आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ 4 इंच वूफर जो कि है स्वीटोन का। एंड इस वूफर को मैंने बाई किया है स्वीटोन की ऑफिशियल वेबसाइट से, जिसका बाई लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। एंड गाइस, इस वूफर का वाट है 40 वाट। एंड यहाँ पे मैंने 2 वूफर ऑर्डर किए थे, तो कुछ इस टाइप की पैकेजिंग में आया हुआ है। तो यहाँ पे ये रहा वूफर का मेन बॉक्स। एंड अभी स्वीटोन की वेबसाइट पे कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल नहीं है, मुझे यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ा। इन फ्यूचर शायद यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल हो जाए, बट अभी के लिए यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल नहीं है। तो इस साइड यहाँ पे वूफर की डिटेल है। तो यहाँ पे 40 वाट और 4 ओम का है वूफर। एंड यहाँ पे सेलर की डिटेल है। एंड इस वूफर की और स्पेसिफिकेशन के लिए स्क्रीनशॉट शो हो रहा है, पर इसको फटाफट अनबॉक्स कर लेता हूँ और दिखाता हूँ कैसा है वूफर। यहाँ पे यह वूफर जो है पॉलीथीन में पैक है, ताकि यहाँ पे अंदर पानी ना जाए और ख़राब ना हो। तो पैकेजिंग काफ़ी अच्छी की है। तो यहाँ पे पॉलीथीन से मैं वूफर को बाहर निकाल लेता हूँ और दिखाता हूँ कैसा है। सो गाइस, कुछ इस टाइप का है ये वूफर। और इस वूफर में यहाँ पे जो है 70 mm का मैग्नेट यूज किया गया है और इसकी फ्रेम जो है आयरन की है। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का वूफर है। और यहाँ पे मुझे जो है 2 वूफर 580 रुपये का पड़ा है। और अब मैं दूसरे वूफर को भी अनबॉक्स कर लेता हूँ। आप लोगों को मैं यहाँ पे वूफर को डिटेल में दिखा देता हूँ। सो गाइस, अब इस वूफर को मैं स्पीकर बॉक्स में लगा लेता हूँ और उसके बाद दिखाता हूँ इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। सो गाइस, ये स्पीकर बॉक्स को मैंने खुद बनाया। मेरे पास जो वेस्टेड MDF बोर्ड था उसी से मैंने इसको बनाया है। एंड उसके बाद इस पर वॉलपेपर लगा दिया ताकि लुक इन्हेंस हो जाए। और इसमें 1.5 इंच यानी कि 1.5 इंच का ट्विटर स्पीकर लगा हुआ है 15 वाट का। तो अब मैं आप लोगों को यहाँ पे साउंड टेस्ट करके दिखा देता हूँ। एंड आप लोग यहाँ पे हेडफोन यूज करना ताकि आपको बेटर आइडिया लग सके। Be strong to hold the powers of the sun.